हेलो फ्रेंड, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल एमएस एकेडमी में। और आज हम आपके सामने फिर से उपस्थित हुए हैं एक और नई वीडियो के साथ, जिसका टॉपिक रहेगा सीबीएस। और सीबीएस में आज हम कवर करेंगे जो है बाल्ब ऑफ द हार्ट, देन इसके अलावा उसका सर्कुलेशन, देन कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट को हम कवर करेंगे। तो वीडियो बहुत खास होने वाला है। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलता रहे। और यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ बात करेंगे वाल्व ऑफ द हार्ट की। तो हार्ट में मेनली जो है 4 वाल्व पाए जाते हैं। पहला जो रहता है वो ट्राइकस्पिड, जो कि पाया जाता आपके राइट आर्टरियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में। देन दूसरा जो वाल्व रहता है वो रहता है बाइकस्पिड, जो पाया जाता है आपके लेफ्ट आर्टरियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में। देन तीसरा जो वाल्व होता है वो होता है आपका पल्मोनरी वाल्व, जो पाया जाता है आपका राइट वेंट्रिकल और आपके पल्मोनरी आर्टरी के बीच में। देन इसके अलावा चौथा जो वाल्व होता है वो होता है आपका अरोटिक वाल्व, जो पाया जाता है आपके लेफ्ट वेंट्रिकल और आपके अरोटा के बीच में। तो चलिए एक एक करके जानेंगे आपके वाल्व को। तो सबसे पहले हम यहाँ बात करेंगे ट्राइकस्पिड वाल्व की। देखिए, ट्राइकस्पिड वाल्व जो है वो पाया जाता है आपका राइट आर्टरियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में। और इसमें जो है 3 कप से मतलब है यहाँ पर डोर से बात है। देखिए, जैसा कि आपका टू पल्ले का जो दरवाजा होता है उसमें 2 पार्टीशन में इस तरह से, लेकिन यहाँ पर जो पार्टीशन होंगे वह इस तरह से होंगे। दैट इज द मेन ट्राइकस्पिड वाल्व, 3 कप्स। और दूसरा जो वाल्व होता है वो होता है बाइकस्पिड वाल्व, जिसे हम मिट्रल वाल्व भी कहते हैं। और ये पाया जाता है आपके लेफ्ट आर्टरियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में। और बाइकस्पिड वाल्व में जो है वो केवल और केवल 2 कप्स पाए जाते हैं, लाइक दिस। ये इस तरह से 2 कप्स होते हैं, तो इसीलिए इसे मिट्रल वाल्व या बाइकस्पिड वाल्व भी कहते हैं। देन तीसरा जो वाल्व होता है वो होता है पल्मोनरी वाल्व, और जो मेनली पाया जाता है आपके राइट वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरीज के बीच में, जिसे हम सेमील्यूनर वाल्व भी कहते हैं। देन चौथा वाल्व जो रहेगा वो रहेगा आपका अरोटिक वाल्व। अरोटिक वाल्व जो होता है वो होता है लेफ्ट वेंट्रिकल और आपके अरोटा के बीच में। चलिए नेक्स्ट स्लाइड की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड में हम बात करेंगे यहाँ पर ब्लड सप्लाई ऑफ द हार्ट। देखिए, ब्लड सप्लाई ऑफ द हार्ट, जैसे कि आप हार्ट में जो सर्कुलेशन के लिए ब्लड चाहिए होता है, बट हार्ट की खुद की भी अपनी एक सप्लाई होती है, जो कि हार्ट को न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करती है। देन इसके अलावा उसे ऑक्सीजन प्रोवाइड करती है। तो जानेंगे हार्ट की सप्लाई के बारे में। तो देखिए, यहाँ पर कोरोनरी आर्टरीज से मतलब लेफ्ट कोरोनरी आर्टरीज और राइट कोरोनरी आर्टरी जो है हार्ट को प्योर ब्लड सप्लाई करती हैं। देन इसके अगेंस्ट में कोरोनरी वेन क्या करती है? कोरोनरी वेन डीऑक्सीजनेटेड या इम्प्योर ब्लड को हार्ट से कैरी करके लाती हैं आपके। ठीक है जी, तो ये हो गई आपकी सप्लाई। देन इसके बाद हम मेनली आते हैं सर्कुलेशन पर। देखिए, ब्लड का सर्कुलेशन, बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन अंडर द ब्लड वेसल्स, ये मेनली कहलाता है आपका ब्लड सर्कुलेशन या ब्लड का सर्कुलेशन। और ये मेनली जो होता है इसका क्लासिफिकेशन जो होता है वो 4 कैटेगरीज में रहता है। सबसे पहला ये रहता है सिस्टमिक सर्कुलेशन, सेकंड जो रहता है वो पल्मोनरी सर्कुलेशन, थर्ड जो रहता है कोरोनरी सर्कुलेशन, और फोर्थ जो रहता है वो रहता है आपका पोर्टल सर्कुलेशन। तो जानेंगे एक एक करके सारे सर्कुलेशंस के बारे में। तो सबसे पहले हम यहाँ बात करेंगे सिस्टमिक सर्कुलेशन के बारे में। तो देखिए, सिस्टमिक सर्कुलेशन जो स्टार्ट होता है वो होता है आपका अरोटा से। अब अरोटा जो है, अरोटा में ब्लड रिसीव होता है आपके लेफ्ट वेंट्रिकल के द्वारा। लेफ्ट वेंट्रिकल के द्वारा ब्लड रिसीव होगा अरोटा में, और ये ब्लड जो आएगा वो आएगा आपके अरोटिक वाल्व के द्वारा। ठीक है जी। अब यहाँ पर अरोटा आपका 2 पार्टीशन में डिवाइड होगा, असेंडिंग अरोटा और डिसेंडिंग अरोटा में। और असेंडिंग अरोटा जो है अपर पार्ट ऑफ द बॉडी के लिए सप्लाई करता है, बट डिसेंडिंग अरोटा जो होता है वो लोअर पार्ट ऑफ द बॉडी के लिए सप्लाई करता है। देखिए, अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, चाहे हम सर्कुलेशन अपर पार्ट देख ले या लोअर पार्ट देख लेते हैं। तो हम यहाँ पर लेके चलते हैं आपके कोई भी एक अरोटा को पकड़ लेते हैं, कॉमन बात करते हैं अरोटा की। तो देखिए, असेंडिंग अरोटा हुआ या आपका डिसेंडिंग अरोटा हुआ, आगे चल के ये कन्वर्ट होते हैं आपके आर्टरी में, और फिर आर्टरी कन्वर्ट होती हैं आपकी बहुत सारी छोटी छोटी आर्टरीज में।
और फिर वो जो आर्टरीज होती हैं वो कन्वर्ट होती हैं आपकी कैपिलरीज में। कैपिलरीज जो है वो आपकी सबसे छोटी इकाई होती है आर्टेरियल सिस्टम की, और इसी कैपिलरीज वाले लेवल पर क्या होता है, ब्लड जो है वो टिश्यू में ट्रांसफर होता है, और टिश्यू के द्वारा क्या होता है, वहाँ से न्यूट्रिएंट देन ऑक्सीजन एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं, और उसके बाद ब्लड फिर से जो है वो हार्ट की तरफ लौटता है। तो हार्ट की तरफ लौटेगा जो ब्लड, वो कैसे लौटेगा, वो लौटेगा सबसे पहले वेन्यूल्स में जाएगा। वेन्यूल्स क्या है, वेन्यूल्स आपकी सबसे छोटी इकाई है आपके वेनस सिस्टम की। तो वेन्यूल्स देन वेन्स, वेन्स के बाद वेन आएंगी, और वेन के बाद अगर इंफीरियर पार्ट से आ रहा है ब्लड तो वो आपके इंफीरियर वेना केवा के द्वारा जाएगा, और ऊपर के पार्ट से आ रहा है मीन्स अपर पार्ट से आ रहा है तो वो आएगा आपका सुपीरियर वेना केवा के द्वारा, और फिर आपका जो ब्लड पहुंच जाएगा वो पहुंच जाएगा आपके राइट आर्टरियम में। तो इस तरह से बॉडी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ पहुंचेगा, राइट आर्टरियम में, और ये सिस्टम जो ये सर्कुलेशन जो कहलाएगा वो कहलाएगा आपका सिस्टमिक सर्कुलेशन। ठीक है जी, तो आशा है आपको समझ में आया होगा। देन नेक्स्ट सर्कुलेशन की बात करते हैं। नेक्स्ट सर्कुलेशन में रहेगा हमारा पल्मोनरी सर्कुलेशन। देखिए पल्मोनरी सर्कुलेशन जनरली जो होता है वो होता है प्यूरिफिकेशन ऑफ द ब्लड। अब प्यूरिफिकेशन कहाँ होगा, प्यूरिफिकेशन होगा हमारे लंग्स में। देखिए सिस्टमिक सर्कुलेशन में मैंने आपको बताया था कि प्योर ब्लड जाता है बॉडी के अंदर, और उसके बाद जो है सप्लाई के बाद इम्प्योर ब्लड आपका लौट के आता है राइट आर्टरियम में। राइट आर्टरियम के बाद अगर हम बात करें तो राइट आर्टरियम से ब्लड जाएगा आपके राइट वेंट्रिकल में थ्रू द ट्राइकस्पिड वाल्व के द्वारा, और उसके बाद राइट आर्टरियम से ब्लड जाएगा आपके पल्मोनरी आर्टरीज में थ्रू द पल्मोनरी वाल्व के द्वारा। तो जहां आपका जो पल्मोनरी सर्कुलेशन है वो जनरली स्टार्ट होता है आपकी पल्मोनरी आर्टरीज से। तो पल्मोनरी आर्टरीज में ब्लड गया, और पल्मोनरी आर्टरी वहां पर 2 आर्टरीज में डिवाइड हो जाती है, लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी और राइट पल्मोनरी आर्टरी। लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी जाती है आपके लेफ्ट लंग में, और राइट पल्मोनरी आर्टरी जाती है राइट लंग में। और उसके बाद क्या होता है, और पल्मोनरी आर्टरी से ब्लड आपके लंग्स में जाएगा, वहां जाके लंग्स में ब्लड आपका प्यूरिफाई होगा। प्यूरिफिकेशन के बाद ब्लड आपकी वेनस मीन्स पल्मोनरी वेन्स, पल्मोनरी वेन्स के द्वारा ब्लड आपका टू लेफ्ट पल्मोनरी वेन और 2 राइट पल्मोनरी वेन के द्वारा ब्लड फिर से लौट के आएगा हमारे कहाँ पर, जो है लेफ्ट आर्टरियम में। तो इस तरह से ये पल्मोनरी सर्कुलेशन होता है जिसमें कि ब्लड का प्यूरिफिकेशन होता है। मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ और बताना चाहूँगा, पल्मोनरी आर्टरी और पल्मोनरी वेन ही ऐसी जो है वेसल्स होती हैं जिनमें अपोजिट ब्लड सर्कुलेशन होता है। मीन्स जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जितनी भी आर्टरीज होती हैं उनमें प्योर ब्लड रहता है, और जितनी भी वेन्स होती हैं उनमें इम्प्योर ब्लड रहता है। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर उल्टा होगा, पल्मोनरी आर्टरी में इम्प्योर ब्लड रहेगा और पल्मोनरी वेन में आपका प्योर ब्लड रहेगा। तो ये रहा हमारा पल्मोनरी सर्कुलेशन। चलिए नेक्स्ट सर्कुलेशन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट सर्कुलेशन जो रहेगा हमारा रहेगा वो रहेगा कोरोनरी सर्कुलेशन। देखिए कोरोनरी सर्कुलेशन में जैसा कि मैंने आपको सप्लाई में पहले बताया था कि लेफ्ट राइट कोरोनरी आर्टरी जो है वो सप्लाई ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई करती हैं आपके हार्ट के लिए। तो जनरली हार्ट की जो सप्लाई है वही आपका कोरोनरी सर्कुलेशन होता है। तो लेफ्ट राइट कोरोनरी आर्टरीज जो है असेंडिंग आयोटा की जो ब्रांच होती हैं वो सप्लाई करती हैं आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट के लिए। देन लेफ्ट राइट कोरोनरी वेन्स ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं हार्ट से आपके जो है राइट आर्टरी में डायरेक्टली ओपन होती हैं। तो ये जो सर्कुलेशन होता है ब्लड जो सप्लाई ऑफ द ब्लड है, ये जो सप्लाई ऑफ द हार्ट है, ये जो सर्कुलेशन रहता है ये आपका कहलाता है कोरोनरी सर्कुलेशन। चलिए नेक्स्ट सर्कुलेशन की बात करते हैं, पोर्टल सर्कुलेशन। देखिए पोर्टल सर्कुलेशन में एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर कि पोर्टल सर्कुलेशन जनरली होता क्या है। पोर्टल सर्कुलेशन क्या होता है, अब्डोमिनल्स ऑर्गन्स का ब्लड जो है वो डायरेक्टली आपके सर्कुलेशन में नहीं जाता है, पहली चीज। एक अगर दूसरे शब्दों में मैं यहाँ पर कहना चाहूँ कि जितनी भी अनपेयर वेन्स हैं या आर्टरीज हैं वो डायरेक्टली आपकी सिस्टम में नहीं मतलब सर्कुलेशन में नहीं ऐड होती हैं, वो इनडायरेक्टली जो है ऐड होती हैं। तो जनरली क्या होता है, अब्डोमिनल जो आपके अब्डोमिनल में जितना भी ब्लड है
इम्प्योर ब्लड वो डायरेक्टली आपके वेनस सिस्टम में नहीं जाता है, वो जाता है पहले आपके हार्ट में। अब ऐसा होता क्यों, पहले इस बात को समझेंगे। देखिए, जब भी हम खाना खाते हैं, जो भी हम न्यूट्रिएंट या फूड लेते हैं, वो डाइजेस्ट होने के बाद एब्जॉर्ब होते हैं। अगर ये और फिर वो क्या होता है, वो आपके वेन्स में चले जाता है न्यूट्रिएंट। अगर ये डायरेक्टली आपके सर्कुलेशन में चले गए तो इनका सिंथेसिस या नेक्स्ट जो है लेवल पर इनका वो प्रोसेसिंग नहीं होगी, क्योंकि प्रोसेसिंग करने का काम जो है होता है वो किया जाता है आपके लिवर के द्वारा। तो यहाँ पर लिवर का फंक्शन स्किप हो जाएगा, क्योंकि हमारी बॉडी डायरेक्टली जैसे प्रोटीन को डायरेक्ट एब्जॉर्ब नहीं करती, देन इसके अलावा ग्लूकोज को डायरेक्ट एब्जॉर्ब नहीं करती, डायरेक्ट एक्सेप्ट नहीं करती। तो इसीलिए होता क्या है कि ये सारा ब्लड जो है पहले जाएगा लिवर में, और लिवर में ये चेंज होगा, प्रोटीन आपका अमीनो एसिड में चेंज होगा, देन ग्लूकोज आपका ग्लाइकोजन में चेंज होगा, फिर ये सर्कुलेशन में जाएगा। तो ये सारा सर्कुलेशन आपका कहलाता है पोर्टल सर्कुलेशन। मीन्स एब्डोमिनल ऑर्गन का जो ब्लड है वो हार्ट तक जाने का जो सर्कुलेशन है वो आपका मेनली पोर्टल सर्कुलेशन कहलाता है। तो सबसे पहले होता क्या है इसमें, पोर्टल वेन कैरी करती हैं आपके इम्प्योर ब्लड को कहाँ से, स्टमक से, इंटेस्टाइन से, पैनक्रियाज से। और जनरली ये पोर्टल वेन है वो आगे चल के मीन्स लिवर वाले लेवल पर वो डिवाइड हो जाती है कैपिलरीज में, और ये कैपिलरीज डायरेक्टली कनेक्ट होती हैं आपकी हेपेटिक आर्टरीज की कैपिलरीज से। और उसके बाद जो डीऑक्सीनेटेड ब्लड है वो आपका लिवर की जो हेपेटिक वेन है उसके द्वारा वो वेना केवा में मीन्स इंफीरियर वेना केवा में पहुंच जाता है, और जो प्रोसेसिंग होती है वो लिवर के अंदर होती है। मीन्स जैसा कि प्रोटीन का सिंथेसिस होना, देन इसके अलावा ग्लूकोज का सिंथेसिस होना, ये लिवर में होती है। बाकी फिर इम्प्योर ब्लड आपका लिवर के थ्रू इंफीरियर वेना केवा में जाता है और फिर वो राइट आर्टरियम में आपका चला जाता है। तो ये सर्कुलेशन जो होता है ये पोर्टल सर्कुलेशन कहलाता है। सीधे शब्दों में कहें, एब्डोमिनल ऑर्गन का जो ब्लड है वो डायरेक्टली वेनस सिस्टम में ना जाकर के वो लिवर के थ्रू वेनस सिस्टम में जाता है। ये सर्कुलेशन आपका पोर्टल सर्कुलेशन कहलाता है। चलिए नेक्स्ट, तो अब यहाँ पर बात करेंगे ऐसी वेसल्स जो डायरेक्टली आपकी हार्ट से अटैच होती हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं राइट आर्टरियम से बात करते हैं, देखिए राइट आर्टरियम में जो है इंफीरियर वेना केवा और सुपीरियर वेना केवा, ये डायरेक्टली जो है लार्ज वेन है जो कनेक्ट होती हैं आपके राइट आर्टरियम से, या दूसरे शब्दों में कहें डायरेक्टली कनेक्ट होती हैं आपके हार्ट से। और इनका ये क्या करती हैं, ये आपके बॉडी से इम्प्योर ब्लड को कैरी करके लेके आती हैं और कहाँ ट्रांसफर करती हैं, राइट आर्टरियम में। देन इसके बाद अरोटा, देखिए अरोटा जो है कहाँ से अराइज होता है, अरोटा अराइज होता है आपके लेफ्ट वेंट्रिकल से। और अरोटा क्या करता है, अरोटा प्योर ब्लड को लेके जाता है बॉडी पार्ट्स तक के लिए, और आगे जाके ये क्या होता है, डिवाइड हो जाता है असेंडिंग अरोटा और डिसेंडिंग अरोटा में। ठीक है जी। तो अरोटा दूसरी वेसल्स है या दूसरी आर्टरी है, लार्ज आर्टरी है जो डायरेक्टली कनेक्ट होती है आपकी हार्ट से। देन तीसरी जो रहेगी वो रहेगी आपकी पल्मोनरी आर्टरी। तो पल्मोनरी आर्टरी कहाँ से निकलती है, पल्मोनरी आर्टरी निकलती है आपकी राइट वेंट्रिकल से, और ये आगे जाके क्या होता है, पल्मोनरी आर्टरी डिवाइड हो जाती है लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी और राइट पल्मोनरी आर्टरी में। ये क्या करती है, ये इम्प्योर ब्लड को लेके जाती है कहाँ तक, हार्ट टू लंग्स तक, और लंग्स में प्यूरिफिकेशन के लिए, लंग्स में ब्लड का प्यूरिफिकेशन होता है। ठीक है जी। अब बात आई पल्मोनरी वेन। देखिए पल्मोनरी वेन टोटली नंबर में 4 होती हैं, दो लेफ्ट पल्मोनरी वेन और 2 राइट पल्मोनरी वेन। लेफ्ट पल्मोनरी वेन क्या होती है, लेफ्ट लंग से आती हैं, और राइट पल्मोनरी वेन आपकी राइट लंग से आती है। इनका काम क्या है, इनका काम यह है कि ये प्यूरिफिकेशन जो ब्लड का प्यूरिफिकेशन लंग्स में हुआ, उस प्यूरिफाइड ब्लड को हार्ट तक ले जाने का काम, हार्ट तक लेके आने का काम वो आपकी पल्मोनरी वेन्स के द्वारा किया जाता है। तो ये रहा आपका मतलब जो कुछ वेसल्स जो डायरेक्टली आपकी हार्ट से अटैच होती हैं। तो उसके बाद हम बात करते हैं, देखिए कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट की। देखिए जनरली हार्ट का जो कंट्रैक्शन होता है, ये आर्ट्रियोल, सिस्टोल और डायस्टोल। सिस्टोल का मतलब है संकुचन और डायस्टोल का मतलब है यहाँ पर रिलैक्सेशन। जब हार्ट रिलैक्सेशन वाली फॉर्म में होता है, मीन्स डायस्टोल वाली फॉर्म में होता है, दैट इज रिलैक्सेशन वाली फॉर्म में होता है, उसे डायस्टोल कहते हैं। और जो कंट्रैक्शन वाली कंडीशन में होता है, दैट इज
ये हमारा सिस्टोल कहलाता है। ठीक है जी। अब ये डायस्टोल और सिस्टोल और डायस्टोल होता क्यों है? कुछ तो ऐसा होता होगा, कुछ तो करंट चाहिए जो कि हार्ट को संकुचन और डायलिटेशन, रिलैक्सेशन, मतलब जिसके कारण हो। तो ये जो सिस्टम है जहां से आपके कंडक्शन निकलता है और कहां तक पहुंचता है, ये पूरा सिस्टम आपका ये कहलाता है कंडक्शन सिस्टम। देखिए दूसरे शब्दों में जो कंडक्शन है मीन्स इम्पल्स है, ये निकलते हैं आपके ऐसे नोड से, और ऐसे नोड देन इसके बाद ए बी नोड, देन इसके अलावा बंडल ऑफ हिज और इसके अलावा पर्किंजी फाइबर, ये सारे जो है आपके मेन पार्ट्स हैं कंडक्शन सिस्टम के। तो जानेंगे एक एक करके। तो सबसे पहले जानते हैं यहाँ पर कंडक्शन सिस्टम ऑफ हार्ट में ऐसे नोड को। देखिए ऐसे नोड जो है उसे हम जनरेटर ऑफ द हार्ट भी कहते हैं, या इसके अलावा पेसमेकर ऑफ द हार्ट भी कहते हैं। ठीक है जी। अब होता क्या है कि जो नॉर्मल जैसे बच्चा है उसका जो हार्ट बहुत तेजी से धड़कता है, मे बी उसकी जो पल्स रेट है या हार्ट रेट है वो 150 या 180 के लमसम पहुंच जाती है, और वो जो है अब नॉर्मल नहीं होती है क्योंकि वो रेंज अलग है बच्चे की रेंज। देन अगर अडल्ट में बात करें तो अडल्ट में जो है नॉर्मल रेंज जो बुक्स में जो लिखी हुई है वो रहती है 70 to 80, बट आइडियली ये 70 to 80 एक नंबर है। क्या किसी की अगर मान के चलिए किसी की जो हार्ट रेट है 81 हो जाए तो वो क्या अब नॉर्मल होगी? बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि हमारे अकॉर्डिंग या हम दूसरी लैंग्वेज में कहें तो जो नॉर्मल रेंज होती है वो 60 to यहाँ पर हम लोग 90 मानते हैं, ये नॉर्मल रेंज है। इसके बाद अगर किसी की हार्ट रेट हाई होती है दैट इज कॉल्ड ट्रैकीकार्डिया, और 60 से अगर नीचे जाती है दैट इज कॉल्ड ब्रैडीकार्डिया। तो यहाँ पर ऐसे नोड इम्पल्स का जनरेशन करता है जिसके कारण हमारा हार्ट सिस्टोल और डायस्टोल वाली जो है या धड़कता है, जिसे जनरेट, ठीक है जी, कॉन्ट्रैक्शन करता है। ये होता है ऐसे नोड के इम्पल्स के कारण। तो अब इसे हम पेसमेकर भी कहते हैं। देन अब ये इम्पल्स कहाँ जाएंगे? ये इम्पल्स जाएंगे आपके लेफ्ट और राइट आर्टरियम में। सबसे पहले लेफ्ट और राइट आर्टरियम में जाएंगे, जिसके कारण क्या होगा? आपकी लेफ्ट और राइट आर्टरियम में कॉन्ट्रैक्शन होगा। जब कॉन्ट्रैक्शन होगा तो लेफ्ट और राइट आर्टरियम में जो ब्लड है वो कॉन्ट्रैक्शन के कारण कहाँ जाएगा? वेंट्रिकल में। ठीक है जी। और ऐसे नोड जो पाया जाता है वो पाया जाता है आपके सुपीरियर वेना केवा के पास राइट आर्टरियम। ठीक है जी। देन जब कॉन्ट्रैक्शन हुआ अपने आर्टरियम सिस्टम में तो ब्लड कहाँ चला गया? वेनस में, वेंट्रिकल्स में। अब क्या होगा कि इम्पल्स जाएंगे आपके एबी नोड में। ठीक है जी। और एबी नोड से जाएंगे बंडल ऑफ हिज। बंडल ऑफ हिज आगे जाके आपकी डिवाइड हो जाएंगी, लेफ्ट बंडल ऑफ हिज और राइट बंडल ऑफ हिज। देन राइट बंडल ऑफ हिज और लेफ्ट बंडल ऑफ हिज आगे चल के कहाँ किस में डिवाइड होंगी? वो डिवाइड हो जाएंगी आपकी पर्किंजी फाइबर्स में। ठीक है जी। और पर्किंजी फाइबर्स में डिवाइड हो जाएंगी, और पर्किंजी फाइबर्स क्या करती हैं? वो क्या करती है? कॉन्ट्रैक्शन करती हैं आपके वेंट्रिकल सिस्टम, दोनों वेंट्रिकल्स को, जिसके कारण वेंट्रिकल्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है और ब्लड हमारा कहाँ चला जाता है? लेफ्ट आर्टरियम का जाएगा आपके अरोटा में, और लेफ्ट वेंट्रिकल का जाएगा अरोटा में, और राइट वेंट्रिकल का जाएगा आपके पल्मोनरी आर्टरी में। तो इस तरह से ये कंडक्शन सिस्टम हमारा काम करता है। ठीक है जी। तो ये रहा हमारा कंडक्शन सिस्टम। देन इसके बाद जो रहेगा वो रहेगी हमारी हार्ट साउंड। देखिए कहीं कहीं किसी बुक्स में केवल और केवल ये बताया गया है कि हमारे हार्ट के द्वारा केवल और केवल 2 साउंड प्रोड्यूस की जाती हैं, दैट इज कॉल्ड लब और डब। जबकि आइडियली मैं आपको बताना चाहूंगा कि हार्ट के द्वारा 4 साउंड प्रोड्यूस की जाती हैं, जिनमें से केवल हम 2 को ही सुन पाते हैं, और जिन्हें सुन पाते हैं उनको हम लव और डब कहते हैं। ठीक है जी। 2 साउंड जो होती हैं वो आपकी ऐसी साउंड होती है, उनकी फ्रीक्वेंसी इतनी कम होती है जिनको हम सुन नहीं पाते हैं। ठीक है। तो फर्स्ट साउंड जो रहेगी वो रहेगी लब। देखिए जो लब साउंड है वो जो जनरेट होती है वो जनरेट होती है आपके क्लोजर ऑफ आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व के कारण, और जो साउंड जो रहती है वो लाउड मीन्स बहुत ज़्यादा तेज होती है। देन इसके अलावा एक लंबे अंतराल के लिए रहती है। तो ये क्या होता है? तेज होगी और लंबे अंतराल के लिए। जबकि जो डब साउंड है वो जो प्रोड्यूस होती है वो होती है आपके सेमिन्यूलर वाल्व के क्लोजर के कारण। ठीक है जी। या ऑरेटिक और पल्मोनरी के जो है कारण। ठीक है जी। इसके बाद क्या होता है कि ये जो इसकी साउंड है बहुत फिल मीन्स बहुत पतली होती है और
शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होती है। तो आशा करते हैं आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा, और अगर यदि पसंद आया तो उसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना तो बिल्कुल ना भूलें, और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करें, और आगे के जो है टॉपिक हम कवर करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।